पीसीबी को वाटर वॉश करके आपको दिखाया था, तो आप जैसे देख रहे हैं उसको अच्छी तरीके से हमने क्लीन कर दिया है। अब हमने उसको पेस्ट भी किया है। तो एक्चुअली उसमें दो प्रॉब्लम निकले थे। एक तो हमारा पीसीबी शॉर्ट था एंड हमारा आउटडोर का जो फैन मोटर था वो वर्किंग नहीं कर रहा था। तो उसका वीडियो हम डिटेल से तो नहीं बना सके, लेकिन आपको थोड़ा बता देते हैं कि हमने उसमें क्या किया। तो एक्चुअली यहाँ पर हमारा जो IGBT था वो IGBT को हमने चेंज कर दिया है, और उसके बाद हमने पीसीबी को चेक किया तो पीसीबी कंप्लीट हुआ, लेकिन हमारा आउटडोर का फैन वर्क नहीं कर रहा है। तो उसके लिए कंप्रेसर चालू हो रहा है। तो उसके लिए हमारा जो आउटडोर का जो फ़ैन है उसका यहाँ पर IPM है छोटा सा, ये IPM ख़राब है। तो आज हम उसको डिसोल्डर करके निकालेंगे और उसको नया रिप्लेस करेंगे, और फिर हम उसको टेस्ट करके चेक करेंगे। ठीक है, तो बने रहिए। पुराना वाला LC हमने IPM उसका डिसोल्डर कर दिया है और उसको रिमूव कर दिया है वहाँ से, और उसकी जगह पर हमने पुराने पीसीबी में से ये वाला निकाला है। तो इसको हम इंस्टॉल करेंगे, और ये वाला हमारा ओल्ड है, ये वाला पुराना है और हमने अच्छा निकाला है, तो उसको हम इंस्टॉल करेंगे और फिर हम आपको सोल्डर करके बताएंगे। उसको दोस्तों हमने अच्छी तरीके से लगा दिया है और उसको सोल्डर भी अच्छी तरीके से कर दिया है, जैसे आप वीडियो में देख रहे हैं। तो जूम करके आपको बता देते हैं। तो पिनों को अच्छी तरीके से सोल्डर करके हमने क्लीन भी कर दिया है। अब इसको हम इंडोर से कनेक्ट करके पूरा सेटअप करके फिर टेस्ट करके आपको बताएंगे। ठीक है, तो दोस्तों हमने इंडोर पीसीबी के साथ आउटडोर को पूरा सेटअप के साथ कनेक्ट किया है। मोटर वगैरह कनेक्ट करके हमने पावर सप्लाई दे दिया है। तो ऑलरेडी हमारा इंडोर का जो मोटर है वो स्टार्ट हो गया है और अभी कोई एरर नहीं दे रहा है। तो हम आउटडोर स्टार्ट होने का थोड़ा वेट करेंगे कि जब तक हमारा आउटडोर स्टार्ट हो जाएगा तब तक हम वेट कर लेते हैं। तो हमने आउटडोर का मोटर भी कनेक्ट कर दिया है और कंप्रेसर की जगह हमने हमारा जो इन्वर्टर फेज टेस्टर है वो कनेक्ट किया है, ताकि हमें पता चले कि क्या कंप्रेसर के लिए जो UVW फेज है वो आउट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। अगर आपको भी ऐसा कोई पीसीबी रिपेयर करवाना है, अगर आपके एरिया में नहीं है, तो आप हमारा कांटेक्ट कर सकते हैं और हमें पीसीबी कुरियर के थ्रू आप भेज सकते हैं। और अगर आप पीसीबी रिपेयरिंग करने के लिए इंटरेस्टेड है, कोर्स करने के लिए, तो भी आप हमारा कांटेक्ट कर सकते हैं। और हमने जो गैजेट्स वगैरह अलग अलग बनाए हैं वो अगर लेने के लिए इंटरेस्टेड है तो भी आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। अब हमारा मोटर स्टार्ट होने का वेट करते हैं, काफ़ी टाइम हो गया है। तो जैसे देख रहे हैं मोटर स्टार्ट हो रहा है, धीरे धीरे स्पीड पकड़ेगा। तो आउटडोर का मोटर अभी स्टार्ट हो गया है। तो हमारा प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो गया, और यहाँ पर हमें कंप्रेसर के लिए भी आउटपुट UVW फेज आउट हो रहा है। तो हमारा यहीं जो रिपेयरिंग काम था सक्सेसफुली डन हो गया है। हमारा आउटडोर का जो मोटर है उसने भी अच्छी तरीके से स्पीड पकड़ ली है। ठीक है दोस्तों, तो हमारा ये वीडियो कैसा लगा? अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो हमारी वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों को शेयर कीजिए, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, ताकि जब भी हम ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियो शेयर करें तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। थैंक यू वेरी मच।